एवरीवन, आज हम बनाने वाले हैं हक्का नूडल्स, जिसके लिए हम चिंग्स का हक्का नूडल्स लेंगे और उसे बॉईल पानी में 5 मिनट के लिए रेस्ट में छोड़ देंगे। उसके बाद हम एक पैन लेंगे और उसमें ऑयल डालेंगे, फिर हींग और जिंजर गार्लिक पेस्ट डालेंगे। उसके बाद हम ग्रीन चिली एंड ओनियन, उसके बाद हम कैप्सिकम, उसके बाद हम उसे थोड़ा सॉटे करने के बाद कैरेट, उसमें कैबेज, ये सब मिक्स करेंगे और थोड़ी देर तक उसे फ्राई करेंगे। थोड़ी देर के बाद हम उसमें विनेगर ऐड करेंगे और उसमें अजीनोमोटो सॉल्ट को भी ऐड कर देंगे। फिर उसमें हम अपना इंस्टेंट सा नूडल्स ऐड करेंगे और चिंग्स का नूडल्स मसाला भी हम उसमें डाल देंगे। हमारी हक्का नूडल्स रेडी है।